फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत करता हूँ मैं अपने यूट्यूब चैनल टेक्सो मज़ा में। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में पबजी के ऊपर लेके आया हूँ। तो आप तो सभी लोग तो पबजी तो खेलते होंगे, तो ये वीडियो पबजी लवर्स के लिए है। तो अपने फ़ोन में आप कैसे पबजी के जो HD वॉलपेपर थे वो ले सकते हैं। अल्ट्रा HD वॉलपेपर है और यहाँ पे पबजी के काफ़ी अच्छे अच्छे रिंगटोन्स है, जैसे कि पबजी का थीम हो गया, फिर काफ़ी एडिट किया हुआ इसमें रिंगटोन्स है। तो आप अपने मोबाइल में लगाएंगे तो काफ़ी एकदम अच्छा सा लगेगा। तो चलिए कैसे उसको सेट करना, डाउनलोड करना है, मैं आपको बता देता हूँ। तो चलिए शुरू। तो गाइस, आपको रिंगटोन्स और वॉलपेपर्स के लिए आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी पड़ेगी। तो उसका लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन पे दे रखा है, तो वहाँ पे जाइए, आप क्लिक कीजिए और वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए मैं उसको आपको डाउनलोड करके दिखाता हूँ, क्योंकि आपको प्ले स्टोर पर नहीं मिलेगी वो यूनिक सा वेबसाइट है और उसके जो रिंगटोन्स है आपको एकदम यूनिक सा बना देगी। मतलब लोग आपके सामने जब रिंगटोन्स बजेंगे तो लोग एकदम इम्प्रेस हो जाएंगे। तो गाइस, आप उसको लिंक करेंगे तो आपको ऐसे सिलेक्ट से आएगा कि ईमेल्स में करने के लिए, तो आप कोई भी अपना ईमेल सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो यहाँ पे सिलेक्ट करते ही ऐसे खुल जाएगा, एक गूगल ड्राइव खुल जाए। तो गूगल ड्राइव में आपको ये क्या होगा कि यहाँ पे आपकी मैंने यहाँ पे ये पब्जी का जो एप्लीकेशन है मैंने यहाँ पे रखा हुआ है। तो आप इसको यहाँ पे बस सिंपल सी क्लिक करके इसको डाउनलोड कर लेना है। तो ये ओपन में थोड़ा सा टाइम लेगा, डाउनलोड से ज़्यादा MB का नहीं है, कुछ छोटे मोटे 2-3 MB या 15 MB या 10 MB का होगा जी। 15 MB का है ये। तो इसको इंस्टॉल कर लेना ऐसे। ये बिल्कुल सेफ़ है, ऐसा कुछ नहीं है इसमें वायरस तो डरने की कोई बात नहीं है। तो ये इंस्टॉल हो गया है, अभी स्कैनिंग हो रहा है। तो चलिए मैं इसको ओपन करता हूँ। तो सबसे पहले इसको ये जो अलाउ परमिशन से दे दीजिएगा। देखिए हमें पहले है क्या पूरा फुल HD में यहाँ पे इसको डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे ये इसमें देखिए क्रिएट का बना हुआ है, यहाँ पे पबजी का लिखा हुआ है, यहाँ पे ये मैंने फिर यहाँ पे ये वाला इसको पहले मैंने अपने वॉलपेपर लगा के रखा था लॉक स्क्रीन में। फिर ये फ्लेयर गन के साथ है। देखिए और भी मस्त मस्त है यहाँ पे, बहुत सारे काफ़ी इंटरेस्टिंग। यहाँ पे आप नेक्स्ट करेंगे तो और भी नेक्स्ट आ जाएंगे। जैसे कि यहाँ पे आ गया ये पबजी है। फिर यहाँ पे बहुत सारे ऐसे कई कई इसमें न्यू आते रहते हैं। ये देखिए ये आते रह रहे नेक्स्ट करोगे तो यहाँ पे काफ़ी सारे बहुत इंटरेस्टिंग आपको एकदम वॉल पे यूनिक बना देंगे। आपके दोस्त लोग पूछेंगे कहाँ से लाया भाई, मुझे भी देंगे। तो चलिए अब मैं आपको, ये तो हो गया वॉलपेपर। अब मैं आपको रिंगटोन सुनाता हूँ। इसके रिंगटोन्स काफ़ी मस्त है एकदम। यहाँ पे 4 दिए हुए हैं। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ पबजी थीम का। पहले आप ये देख लीजिए, चारों एक साथ करके दिखाऊंगा, फिर बताऊंगा मैंने अपने में कौन से सेट किया हुआ है। ये तो बेसिक सा पबजी का थीम जब ओपन करते हो तभी आता है। और एक ये पबजी ट्रैप, ये लास्ट का आपको सुना देता होगा। ये भी अच्छा ही है, पबजी थीम भी अच्छा ही है। और ये देखिए, ये देखा ही होगा आपने पबजी के टीजर में। तो मैंने अपने मोबाइल में जो सेट करके रखा है रिंगटोन, वो मैंने ये सेट करके रखा हुआ है। मेरे दोस्त से पूछते हैं भाई मुझे भी ये दे रिंगटोन्स। काफ़ी इंटरेस्टिंग है। तो यहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं और अपने मोबाइल में सेट कर सकते हैं। काफ़ी यूनिक सा मोबाइल हो जाए, काफ़ी एकदम इंटरेस्टिंग इंप्रेशन अलग ही बन जाता है इसमें से। तो फ्रेंड्स, यही थे आज के वीडियो। इसमें कोई भी वॉलपेपर लगा सकते हैं जैसे कि मैंने यहाँ। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। आपको वॉलपेपर्स एंड रिंगटोन्स काफ़ी अच्छे लगे होंगे। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। और हाँ, ये भी ज़रूर बताइएगा कि पबजी में कौन से आप लेवल में हो, क्राउन में हो, एस में हो को, या फिर प्लेटिनम या डायमंड में, किस में हो आप, ये कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो गाइस, मिलता है अपने न्यू वीडियोज़ में। तब तक के लिए बाय, वंदे मातरम, जय हिंद।